तुमने उसके लिए न जाने कितनी चीजें छोड़ी, रिश्ते, दोस्ती, अपने शौक, यहाँ तक कि खुद को भी पीछे रख दिया, बस उसकी खुशी के लिए। हर बार अपनी खुशियों को दबाकर उसकी खुशी को अपनी आदत बना लिया। पर जब उसकी बारी आई, क्या उसने तुम्हारे बारे में सोचा? कभी तुम्हारी परवाह वैसे ही की जैसे तुमने उसकी की। याद रखना, जो सच में तुम्हारी परवाह करता है वो कभी तुम्हें खुद को खोने नहीं देगा।